नमस्कार दोस्तों, मैं दिलीप कार मैकेनिक, माय यूट्यूब चैनल यमुना विहार दिल्ली। आशा करता हूँ सब लोग ठीक होंगे। तो दोस्तों ये गाड़ी है एक्सेंट। इस गाड़ी में है इंजन में आवाज़ आ रही है। तो दोस्तों आओ मैं दिखा दूँ किस चीज़ की आवाज़ है। एक बार इंजन स्टार्ट कर लेते हैं। इंजन स्टार्ट करो। तो दोस्तों देख पा रहे हैं आवाज़ किसकी आवाज़ आ रही है। दोस्तों इसके हेड में आवाज़ है। तो दोस्तों देख पा रहे हैं आप इसमें इसमें इसके रॉकर आवाज़ कर रहे हैं। खोलते हैं, रॉकर डालते हैं, बने रहे वीडियो पे दिखाते हैं आपको डालते हुए। बस 1 वोल्ट रुक। तो दोस्तों देख पा रहे हैं ये एक्सेंट का हमने हेड के रॉकर और एचएल निकाल लिए हैं। ठीक है दोस्तों, मैं आपको दिखा दूं इसमें दिक्कत क्या थी और किस वजह की आवाज़ आ रही थी। तो आपको मैं चेक करा दूं एक बार। ठीक है दोस्तों, आओ वीडियो को डाल लो। देखो मैं आपको दिखा दूं, ये वाला हमारा सही है, बिल्कुल उसमें कोई दिक्कत नहीं है। बाकी हमने इस तरीके से सारे चेक कर लिए, इनमें कोई दिक्कत नहीं है। केवल ये एक लिफ्टर खराब है। देखो देख पा रहे, देखो ये बिल्कुल खत्म निकला है। देख लो इसके तो ये है इसकी खराबी, जो आवाज़ आ रही थी ना ये खराब था। देखो तो दोस्तों ये इस वजह से पूरा पूरा बैठ गया, ये खराब हो चुका है इसमें। फिर दोस्तों और हमने चेक कर लिए वैसे इसमें तो ये भी सही है, बिल्कुल उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों ये बढ़िया घूम रहे हैं। एक बार दोस्तों इनमें भी कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है दोस्तों, और इन्हें बढ़िया तरह धोते हैं, वॉश करते हैं गाड़ी में और नया पार्ट डालते हैं। तो दोस्तों फिट करते हैं, बने रहे वीडियो पर। ये दोस्तों तो दोस्तों देख पा रहे हैं हमने सारा सामान क्लीन कर लिया है। ठीक है दोस्तों, और ये चल्ले भी नए मंगा लिए हमने, आप देख पा रहे हैं। ठीक है दोस्तों, होंडा कंपनी के हैं और इन्हें करते हैं कंप्लीट, बने रहना वीडियो पे। तो दोस्तों और इधर आपको दिखा दूँ, ये भी एकदम से साफ हो रखा है। ठीक है दोस्तों, करते हैं कंप्लीट इसे। तो दोस्तों थोड़ा सा और ले लेंगे इसमें और हम क्या करेंगे, ऑयल में डुबो के लगाएंगे। देखो इस तरीके से। ठीक है दोस्तों, मैं लगा रहा हूँ, देखो इस तरीके से आपको लगा देने हमारे ऑयल में डुबो डुबो के। तो दोस्तों ये रॉकर है ओके यहाँ से। ठीक है, ये लॉक है इसके अंदर। इस लॉक को हम प्रेस करेंगे इस तरीके से, आप देख पा रहे हैं। थोड़ा तेल लगा लेंगे इसमें। ठीक है दोस्तों, इस तरीके से ये लॉक का ध्यान रहे, थोड़ा प्रेस करना पड़ता है, दबाना पड़ता है। ये देखो सारे अब दबा के हमने सेट कर दिए इसमें, आप देख पा रहे हैं पूरे सेट है इसके अंदर। ठीक है दोस्तों, अब इसमें लगाते हैं केम। तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं यहाँ पे हमने कंप्लीट कर दिया है। ठीक है दोस्तों, अब हम लगाते हैं केम। दोस्तों मैं आपको बता तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं ये केम है, देख रहे हैं दोस्तों। दोनों केम देखने में सेम है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, इसमें कंफ्यूजन हो जाता है मैं कौन सी कहाँ लगानी है। तो मैं आपको दिखा दूंगा। देखो देखो इस केम पे लिखा हुआ है यहाँ पे EX, देख पा रहे हैं दोस्तों EX यानी एग्जॉस्ट। ये बाहर वाली साइड निकलना है। ठीक है दोस्तों, देखो इन IN, देख पा रहे हैं दोस्तों IN लिखा हुआ है, ये लगेगा इन के अंदर यानी कि इनलेट की साइड में। ये हम लगाएंगे इंजेक्टर वाली साइड में, देसी भाषा में बोल रहे हैं, इंजेक्टर की साइड में लगाएंगे। जैसे कोई नहीं समझ में आता किसी के, अबे यार मैं ये वो दिखा दूं, दूसरी वाली बता रहा था आपको, एग्जॉस्ट यानी कि देखो जिधर धुआं निकलता है, देसी भाषा में जैसे सलेंसर में धुआं निकलता है ना, इस तरीके से आप समझ जाओ। ठीक है, ये हो गया इनलेट, ये होगा एग्जॉस्ट। ठीक है दोस्तों, इधर से अंदर लेने वाला, इधर से बाहर निकलने वाला। मैंने आपको दोनों निशान बता दिए, देख पा रहे हैं दोस्तों। यहाँ पे EX लिखा हुआ है और यहाँ पे इन लिखा हुआ है।
तो दोस्तों इसे करते हैं कंप्लीट, तो बने रहे वीडियो पर। तो हमारे कैप हमने सेट कर दिए हैं, अब लगाते हैं कैप। ठीक है दोस्तों, ये पहला कैप हो गया, तेल हमने नीचे लगा ही दिया है, सेट करते हैं। ठीक है देखो। और दोस्तों मैं दूसरी बात बता दूं, कैपों में भी आप देख पा रहे हैं यहाँ पर बना हुआ I1 यानी आई इनलेट। ठीक है, इनलेट हमारा लगेगा इधर की साइड में, जिधर बोला था मैंने, जिधर से थ्रोटल बॉडी होती है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं हमने इधर आई वाली साइड सेट कर दी है, जिसमें लिखा हुआ इनलेट। तो दोस्तों देख पा रहे हैं ये E1 मानी एग्जॉस्ट एग्जिट भी बोल सकते हैं, बाहर निकलने के लिए। ठीक है दोस्तों, तो ये हमारा लगेगा इधर की साइड में, देख पा रहे हैं दोस्तों, यहाँ पर सेट होगा ई वाला। सारी जो कैप हैं ई वाली, E1 2 3 4 सारी कैप इधर लगेंगी। तो दोस्तों दिखाते हैं आपको। तो दोस्तों देख पा रहे हैं ये कैप हमारी कंप्लीट हो गई है, कैप हमने लगा दिए हैं। और मैं आपको एक बार दिखा दूं जो आपको बता रहा था नंबर, आपको दोस्तों देख पा रहे हैं। ठीक है, ठीक है दोस्तों। और मैं आपको एक बात बता दूं, मैंने अभी बोल्ट टाइट नहीं करे इसके, अभी कैप दिखा रहा है आपको। तो इन बोल्टों को टाइट करने से पहले आप ये चेक कर लें कहीं आपका पिस्टन टॉप पे तो नहीं है। पता लगे आपने पिस्टन टॉप पर है और आपने ये कैप टाइट कर दी, तुम्हारा बाल बेंड हो सकते हैं। ठीक है दोस्तों, मैंने तो पहले ही नीचे पिस्टन कर लिया है वैसे। ठीक है दोस्तों, तो हम इसे करते हैं टाइट, बने रहें वीडियो पर। तो दोस्तों इसे एक बार घुमा के चेक करेंगे। ठीक है दोस्तों, इसे इस तरीके से घुमा के चेक कर लेंगे। ठीक है दोस्तों, दोनों कैमों को घुमा के देख लेंगे। देखो आराम से घूम पा रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इससे पता चल जाती है हमारे कैम भारी तो नहीं है, कोई भारीपन तो नहीं है, सी तो नहीं है या टायर तो नहीं है, इससे क्लियर होता है। ओके है, बने रहें वीडियो। तो दोस्तों जैसे काम पूरा हो गया है, आप इसकी करते हैं टाइमिंग, तो बने रहें वीडियो पर। तो दोस्तों मैं आपको दिखा दूं, इसमें डॉट नज़र आ रहे हैं, 1 2 3। दोस्तों तीनों निशान हमने गरारी में सेट करने हैं। ठीक है दोस्तों, यही इसकी टाइमिंग होती है, तो बने रहे वीडियो पर। तो दोस्तों ये है टाइमिंग चेन I10 गाड़ी की। I10 होंडे की जितने भी इंजन है, 3 4 इंजनों में ये टाइमिंग इंजन दिया है इन्होंने, जो जिसे बोलते हैं कापा मॉडल। आप देख पा रहे हैं दोस्तों, उनमें सब में चेन है ये। तो दोस्तों आपको ये 3 निशान दिख रहे होंगे, दोनों ऊपर हैं एक नीचे है, दोस्तों देख पा रहे हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये चेन के निशान किसी वजह से खो जाए, यानी कि घिस जाए इसमें से, मैंने देखा है कई बार, मैं देखता हूँ इंजन बांधता हूँ जब, तो टाइमिंग चेन में निशान ही नहीं होते हैं और चेन बिल्कुल ओके होती है। तो इस कंडीशन में हम क्या करें दोस्तों, ये एक सवाल है। तो दोस्तों इसके लिए हम एक मिनट ट्रिक है दोस्तों, वीडियो बने रहे, मैं दिखाता हूँ किस तरीके से आपको करना चाहिए। तो दोस्तों मैं आपको आज दिखा रहा हूँ, जिस गाड़ी में दांते घिस जाते हैं, यानी कि कड़ियाँ हमारी घिस जाती हैं, तो उस कड़ी में उस कंडीशन में हम क्या करें। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं उस कंडीशन में आपको क्या करना चाहिए। ये ये चेन लेके मैं इसीलिए दिखा रहा हूँ कि अगर कोई देखेगा तो भरोसा करेगा, नहीं तो भरोसा नहीं करेगा, पता नहीं कैसे लगाया हुआ। इसलिए मैं इस चेन को दिखा रहा हूँ आपको। अब दोस्तों ये यहाँ पे हमने एक कड़ी घिस चुकी है, यानी कि कोई उस पर निशान नहीं है, सर एक जैसे हो जाते हैं कभी कभी। तो मैं आपको बता दूं, हमें एक कड़ी पे निशान लगाना है इस तरीके से। ठीक है दोस्तों, एक कड़ी पे इस तरह निशान मार देना। तो फिर हमें क्या करना है, यहाँ से दांते गिनने 11। तो दोस्तों देख पा रहे हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11। ठीक है दोस्तों, 11 दांते पूरे हो गए, 11 पे भी निशान मार लेना है यहाँ पे, इस तरीके से यहाँ 11 पे निशान मार लेना है। तो एक यहाँ 1 नंबर मार लेने हैं। तो हमारी दोनों घेरों के कड़ियाँ पूरी हो गई। ठीक है दोस्तों, इधर की कंप्लीट हो गई ऊपर की। तो अब इधर के आ जाओ, मैं इधर के दिखा दूँ आपको। हमें यहाँ से स्टार्ट कर देना है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 38 नंबर पर टिक मार देना इस तरीके से। तो यानी 38 वाला जो हमारा निशान आएगा, वो हमारी क्रैंक शाफ्ट पे जो निशान आएगा, क्रैंक वाले गरारी में निशान आएगा, वहाँ सेट करना है। ठीक है दोस्तों, इधर से कंप्लीट हो गई। फिर भी मैं आपको इधर वाले भी दांते गिरवा देता हूँ, एक बार डाउट रहता मन में कि इधर क्या दांते छुड़ गए, तो ये भी गिरवा दूँ आपको। तो हमारे इधर वाले दांते कितने हो गए,
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 31 दांते हमारे इधर है। ठीक है दोस्तों, देख पा रहे हैं 31 पे आधे इधर है। ठीक है दोस्तों, ये वीडियो मैंने इसलिए बनाया है कि जिससे किसी को परेशानी ना आए। कभी कभी ऐसा होता है कि जब हम टाइमिंग मिलाते हैं, पुराना चेन होता है तो उस चेन के अंदर कोई निशान नहीं होता है, बड़ी दिक्कत आती है। तो दोस्तों इस कंडीशन से उसकी प्रॉब्लम हमारी सॉल्व हो गई। तो दोस्तों मैं आपको आज दिखा रहा हूँ, जिस गाड़ी में दांते घिस जाते हैं, यानी कि कड़ियाँ हमारी घिस जाती हैं, तो उस कड़ी में उस कंडीशन में हम क्या करें। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं उस कंडीशन में आपको क्या करना चाहिए। ये ये चेन लेके मैं इसीलिए दिखा रहा हूँ कि अगर कोई देखेगा तो भरोसा करेगा, नहीं तो भरोसा नहीं करेगा, पता नहीं कैसे लगाया हुआ। इसलिए मैं इस चेन को दिखा रहा हूँ आपको। अब दोस्तों ये यहाँ पे हमने एक कड़ी घिस चुकी है, यानी कि कोई उस पर निशान नहीं है, सर एक जैसे हो जाते हैं कभी कभी। तो मैं आपको बता दूं, हमें एक कड़ी पे निशान लगाना है इस तरीके से। ठीक है दोस्तों, एक कड़ी पे इस तरह निशान मार देना। तो फिर हमें क्या करना है, यहाँ से दांते गिनने हैं 11। तो दोस्तों देख पा रहे हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11। ठीक है दोस्तों, 11 दांते पूरे हो गए। 11 पे भी निशान मार लेना है यहाँ पे, इस तरीके से यहाँ 11 पे निशान मार लेना है। तो एक यहाँ 1 नंबर मार लेने हैं। तो हमारी दोनों घेरों के कड़ियाँ पूरी हो गई। ठीक है दोस्तों, इधर की कंप्लीट हो गई ऊपर की। तो अब इधर के आ जाओ, मैं इधर के दिखा दूँ आपको। हमें यहाँ से स्टार्ट कर देना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 38 नंबर पर टिक मार देना इस तरीके से। ठीक है दोस्तों, तो यानी 38 वाला जो हमारा निशान आएगा वो हमारी क्रैंक शाफ्ट पे जो निशान आएगा, क्रैंक वाले गरारी में निशान आएगा, वहाँ सेट करना है। ठीक है दोस्तों, इधर से कंप्लीट हो गई। फिर भी मैं आपको इधर वाले भी दांते गिरवा देता हूँ। एक बार डाउट रहता मन में कि इधर क्या नाटक दांते छुड़ गए, तो ये भी गिरवा दूँ आपको। तो हमारे इधर वाले दांते कितने हो गए, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 31 दांते हमारे इधर है। ठीक है दोस्तों, देख पा रहे हैं 31 पे आधे इधर है। ठीक है दोस्तों, ये वीडियो मैंने इसलिए बनाया है कि जिससे किसी को परेशानी ना आए। कभी कभी ऐसा होता है कि जब हम टाइमिंग मिलाते हैं, पुराना चेन होता है तो उस चेन के अंदर कोई निशान नहीं होता है, बड़ी दिक्कत आती है। तो दोस्तों इस कंडीशन से उसकी प्रॉब्लम हमारी सॉल्व हो गई। तो दोस्तों मैं आपको आज दिखा रहा हूँ, जिस गाड़ी में दांते घिस जाते हैं, यानी कि कड़ियाँ हमारी घिस जाती हैं, तो उस कड़ी में उस कंडीशन में हम क्या करें। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं उस कंडीशन में आपको क्या करना चाहिए। ये ये चैन लेके मैं इसीलिए दिखा रहा हूँ कि अगर कोई देखेगा तो भरोसा करेगा, नहीं तो भरोसा नहीं करेगा, पता नहीं कैसे लगाया हुआ। इसलिए मैं इस चैन को दिखा रहा हूँ आपको। अब दोस्तों ये यहाँ पे हमने एक कड़ी घिस चुकी है, यानी कि कोई उस पर निशान नहीं है, सर एक जैसे हो जाते हैं कभी कभी। तो मैं आपको बता दूं, हमें एक कड़ी पे निशान लगाना है इस तरीके से। ठीक है दोस्तों, एक कड़ी पे इस तरह निशान मार देना। तो फिर हमें क्या करना है, यहाँ से दांते गिनने हैं 11। तो दोस्तों देख पा रहे हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11। ठीक है दोस्तों, 11 दांते पूरे हो गए। 11 पे भी निशान मार लेना है यहाँ पे, इस तरीके से यहाँ 11 पे निशान मार लेना है। तो एक यहाँ 1 नंबर मार लेने हैं। तो हमारी दोनों घेरों के कड़ियाँ पूरी हो गई। ठीक है दोस्तों, इधर की कंप्लीट हो गई ऊपर की। तो अब इधर के आ जाओ, मैं इधर के दिखा दूँ आपको। हमें यहाँ से स्टार्ट कर देना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 38 नंबर पर टिक मार देना इस तरीके से। ठीक है दोस्तों, तो यानी 38 वाला जो हमारा निशान आएगा वो हमारी क्रैंक शाफ्ट पे जो निशान आएगा, क्रैंक वाले गरारी में निशान आएगा, वहाँ सेट करना है। ठीक है दोस्तों, इधर से कंप्लीट हो गई। फिर भी
मैं आपको इधर वाले भी दांते गिरवा देता हूँ एक बार। डाउट रहता मन में कि इधर क्या नाटक दांते छुड़ गए, तो ये भी गिरवा दूँ आपको। तो हमारे इधर वाले दांते कितने हो गए? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 31 दांते हमारे इधर हैं। ठीक है दोस्तों, देख पा रहे हैं 31 आधे इधर है। ठीक है दोस्तों, ये वीडियो मैंने इसलिए बनाया है कि जिससे किसी को परेशानी ना आए। कभी कभी ऐसा होता है कि जब हम टाइमिंग मिलाते हैं, पुराना चेन होता है तो उस चेन के अंदर कोई निशान नहीं होता है, बड़ी दिक्कत आती है। तो दोस्तों इस कंडीशन से उसकी प्रॉब्लम हमारी सॉल्व होगी। तो दोस्तों मैं आपको आज दिखा रहा हूँ, जिस गाड़ी में दांते घिस जाते हैं, यानी कि कड़ियाँ हमारी घिस जाती हैं, तो उस कड़ी में उस कंडीशन में हम क्या करें। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं उस कंडीशन में आपको क्या करना चाहिए। ये ये चेन लेके मैं इसीलिए दिखा रहा हूँ कि अगर कोई देखेगा तो भरोसा करेगा, नहीं तो भरोसा नहीं करेगा, पता नहीं कैसे लगाया हुआ। इसलिए मैं इस चेन को दिखा रहा हूँ आपको। अब दोस्तों ये हमने एक कड़ी घिस चुकी है, यानी कि कोई उस पर निशान नहीं है, सर एक जैसे हो जाते हैं कभी कभी। तो मैं आपको बता दूं, हमें एक कड़ी पे निशान लगाना है इस तरीके से। ठीक है दोस्तों, एक कड़ी पे इस तरह निशान मार देना। तो फिर हमें क्या करना है, यहाँ से दांते गिरने 11। तो दोस्तों देख पा रहे हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11। ठीक है दोस्तों, 11 दांते पूरे हो गए। 11 पे भी निशान मार लेना है यहाँ पे, इस तरीके से। यहाँ 11 पे निशान मार लेना है, तो एक यहाँ 1 नंबर मार लेने हैं। तो हमारी दोनों घेरों के कड़ियाँ पूरी हो गई। ठीक है दोस्तों, ये इधर की कंप्लीट हो गई ऊपर की। तो अब इधर के आ जाओ, मैं इधर के दिखा दूँ आपको। हमें यहाँ से स्टार्ट कर देना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 38 नंबर पर टिक मार देना इस तरीके से। ठीक है दोस्तों, तो यानी 38 वाला जो हमारा निशान आएगा वो हमारी क्रैंक शाफ्ट पे जो निशान आएगा, क्रैंक वाले गरारी में निशान आएगा, वहाँ सेट करना है। ठीक है दोस्तों, इधर से कंप्लीट हो गई। फिर भी मैं आपको इधर वाले भी दांते गिरवा देता हूँ एक बार। डाउट रहता मन में कि इधर क्या नाटक दांते छुड़ गए, तो ये भी गिरवा दूँ आपको। तो हमारे इधर वाले दांते कितने हो गए? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 31 दांते हमारे इधर हैं। ठीक है दोस्तों, देख पा रहे हैं 31 आधे इधर है। ठीक है दोस्तों, ये वीडियो मैंने इसलिए बनाया है कि जिससे किसी को परेशानी ना आए। कभी कभी ऐसा होता है कि जब हम टाइमिंग मिलाते हैं, पुराना चेन होता है तो उस चेन के अंदर कोई निशान नहीं होता है, बड़ी दिक्कत आती है। तो दोस्तों इस कंडीशन से उसकी प्रॉब्लम हमारी सॉल्व होगी। तो दोस्तों मैं आपको आज दिखा रहा हूँ, जिस गाड़ी में दांते घिस जाते हैं, यानी कि कड़ियाँ हमारी घिस जाती हैं, तो उस कड़ी में उस कंडीशन में हम क्या करें। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं उस कंडीशन में आपको क्या करना चाहिए। ये ये चेन लेके मैं इसीलिए दिखा रहा हूँ कि अगर कोई देखेगा तो भरोसा करेगा, नहीं तो भरोसा नहीं करेगा, पता नहीं कैसे लगाया हुआ। इसलिए मैं इस चेन को दिखा रहा हूँ आपको। अब दोस्तों ये यहाँ पे हमने एक कड़ी घिस चुकी है, यानी कि कोई उस पर निशान नहीं है, सर एक जैसे हो जाते हैं कभी कभी। तो मैं आपको बता दूं, हमें एक कड़ी पे निशान लगाना है इस तरीके से। ठीक है दोस्तों, एक कड़ी पे इस तरह निशान मार देना। तो फिर हमें क्या करना है, यहाँ से दांते गिरने 11। तो दोस्तों देख पा रहे हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11। ठीक है दोस्तों, 11 दांते पूरे हो गए। 11 पे भी निशान मार लेना है यहाँ पे, इस तरीके से। यहाँ 11 पे निशान मार लेना है, तो एक यहाँ 1 नंबर मार लेने हैं। तो हमारी दोनों घेरों के कड़ियाँ पूरी हो गई। ठीक है दोस्तों, इधर की कंप्लीट हो गई ऊपर की। तो अब इधर के आ जाओ, मैं इधर के दिखा दूँ आपको। हमें यहाँ से स्टार्ट कर देना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 38 नंबर पर टिक मार देना इस तरीके से। तो यानी 38 वाला जो हमारा निशान आएगा वो हमारी क्रैंक शाफ्ट पे जो निशान आएगा,
क्रैंक वाले गरारी में निशाना है कि वहाँ सेट करना है। ठीक है दोस्तों, इधर से कंप्लीट हो गई। फिर भी मैं आपको इधर वाले भी दांते गिरवा देता हूँ एक बार। डाउट रहता मन में कि इधर क्या दांते छुड़ गए, तो ये भी गिरवा दूँ आपको। तो हमारे इधर वाले दांते कितने हो गए? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 दांते हमारे इधर हैं। ठीक है दोस्तों, देख पा रहे हैं 31 आधे इधर है। ठीक है दोस्तों, ये वीडियो मैंने इसलिए बनाया है कि जिससे किसी को परेशानी ना आए। कभी कभी ऐसा होता है कि जब हम टाइमिंग मिलाते हैं, पुराना चेन होता है तो उस चेन के अंदर कोई निशान नहीं होता है, बड़ी दिक्कत आती है। तो दोस्तों इस कंडीशन से उसकी प्रॉब्लम हमारी सॉल्व होगी। तो दोस्तों मैं आपको दिखा रहा हूँ टाइमिंग, देख पा रहे हैं आप। ठीक है दोस्तों, टाइमिंग के निशान। दिखा दिए। मैं आपको दिखाता हूँ नीचे की टाइमिंग का निशान। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों मैं दिखा दूँ, ये पेंट लगा हुआ ना हल्का सा कड़ी के ऊपर वाइट कलर का, डॉट के सामने आ रहा है। ठीक है दोस्तों, वही है वो निशान। ठीक है दोस्तों, जो पेंट के सामने है आप देख पा रहे हैं। तो दोस्तों हमारी टाइमिंग कंप्लीट हो गई है। अब इसको लगाते हैं टाइमिंग और। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों देख पा रहे हैं यहाँ से हमने कर दिया कंप्लीट टाइमिंग हमारा। अब लगाते हैं टाइमिंग कवर। हमने बॉन्ड लगा दिया है, देख पा रहे हैं दोस्तों। कंप्लीट हो गया। इधर से बने रहे वीडियो पर, आपको दिखाते हैं। ठीक है, कंप्लीट करके इंजन को, जब तक बने रहे वीडियो पर। रुक जा, रोक ली वीडियो। तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं हमने गाड़ी बिल्कुल पूरी कंप्लीट कर ली है। एक बार तेल दिखा दें आपको। ठीक है दोस्तों, दोस्तों देख पा रहे हैं तेल बिल्कुल ओके है। तो दोस्तों करते हैं स्टार्ट इसे एक बार। चल भाई लगा चल। दोस्तों इंजन स्टार्ट हो गया, आप देख पा रहे हैं इंजन की आवाज़ देख रहे हो। इंजन का साउंड आपको नज़र आ रहा है। ठीक है दोस्तों, इंजन में बिल्कुल आप देख पा रहे हैं बिल्कुल एकदम से साइलेंट हो गया है। तो दोस्तों कोई आवाज़ नहीं है इंजन के अंदर, आप देख पा रहे हैं।